So good afternoon, one and all, and welcome back after the lunch. And this is going to be a difficult session for all of us to take up. So, but a very interesting one, because in this session, we are going to understand what interactive resources are, how we can create it, what are the different types of resources which can be converted as an interactive resource. So these are a few dimensions, and we all know interactivity is something which we all get fascinated by, because we are also we are not passively watching a video, we are not passively learning a text, but we are also engaged in doing something with that video or text. So that is something very exciting for all of us as a teacher also, as a learner also. So for this session, we have an expert with us, Madam Sushumna Rao. She is a education technology specialist and also a Moodle certified educator. She will be taking us through the first of all the theoretical understanding of the interactive content, then the tool for creating the interactive content. So, ma'am, I welcome you on my personal behalf and on behalf of CIET for this particular session. And I've already attended your session, and I really know that it is going to be very interesting and engaging. And as I mentioned, our participants are also very active, and they are practicing also parallelly. So I think it will be a good learning session for all of us together. Welcome once again. Thank you. Over to you, ma'am, for this session. Thank you, Manika, ma'am. And I always enjoy these CIET and CRT sessions, because though right now I'm working in higher education sector, I'm always connected to school education, because that's where I started. And as Monica, ma'am, said, it's very difficult post-lunch sessions. That's why I kept a fully hands-on session. I want this session to be more interactive. You can, in between, I'll give pauses. You can always come and ask me certain questions. And before we actually start, I asked all of you to fill one Google form. Very nice of you. Thank you so much for that. And I learned a lot from you. Now I have seen that there are few people who already practicing the type of tool that we are going to explore today. And there are many people who haven't heard about it. So it's a very good amalgamation. So I'll try to cover from basic to little expertise level. And I always believe in a tool is just a tool. Okay. A teacher is always plays a major role in teaching learning environment in our pedagogy. A tool is just a helping hand. I always believe in that, being an education technology specialist. Thank you so much. So let's start today's session. Before we really start our session, one more challenge for you all is, I have seen that many of you joined with the mobile phones, no issues. You can use mobile. You just scan this code and then you please type in. There is one question asked here. Okay, the moment, today's topic is about interactive resources. The moment you say interactivity, what comes to your mind? Aapke man mein kya aayega? Interactivity ki wo word sunte hi aapke man mein kya aayega? Teaching learning environment mein interactive ke baare mein aap sochte hi aapke man mein kya aayega? You please type in that. I'll try to share that screen now. Yeah. I hope you all can see this screen. Yes, ma'am, we can see the screen. Yeah. So I want all of you to participate in the session. I don't want this to be a passive session. We are talking about interactivity, and I want all of you to be very active. I keep asking you these kind of questions in between.
Okay. I really like the answers. हाँ, रोचक और आकर्षक हो सकता है सर. थिंक पेडागोजिकली ऑल्सो. इट्स ऑल्सो वन कॉम्पोनेंट दो. प्लीज यूज दिस ऑप्शन लाइक टू एक्सप्रेस योर व्यूज. प्लीज डोंट टाइप whatever you feel like, because I see some numbers over here, or maybe it is by mistake, I think. Listen and speak, knowledge, engaging, influence each other. Maybe they meant that. Conversation, learning by doing. Okay. Yes. Communication, communicating with each other. Active communication. Yes. Every word plays a major role here. When you read these words, it's a you yourself will get various ideas. Involvement, yes. Engagement, active learning, involvement, communication. Understanding, okay. Live presentation, okay. We are not talking here about live, asynchronous one. Interaction could be even asynchronous, right? You can create one and you can give it to your, आपके छात्रों को दे सकते हैं आप, वो करके फिर आपको submit कर सकते हैं. तो वो live होने की जरूरत ही नहीं है तब. Very good. Collaboration. Very good. Okay. हाँ जी. तो I'm really happy for that. Thank you so much for sharing your views. Yes, definitely. When we talk about interactivity, we all think about especially communication, right? How we communicate with each other. So when we talk about learning and teaching a communication process, there are various other things that comes to our mind. So in today's session, what we'll cover is interactivity in teaching learning process, what and why interactive content, how can we create interactive content. I will do a demo and we will do together a practical, and then there is an assignment before 5 o'clock today. I want all of you to submit that. Don't think this is a rocket science, nothing. You all can do it very easily when we understand the theory behind it. Okay, so let's start. So you all said interactivity is, it could be a learner's engagement or active learning, right? Interactive content is something that where we, when we talk about the definition, dictionary definition, here we can say that as exactly the words as the dictionary says, I just displayed here. I hope everybody, there is no one who is here with special needs. Okay. Even then, this is accessible presentation. So the involvement of the learner, right? Whether to exchange information with the system, that is the computer, and the degree to which that happens, to what degree, right? To what level it happens, the interactivity happens. See, basically interactivity, when we go deep into it, the theories, it could be no interaction, we call it, when we have in the content, in our learning content, when we provide to our users, when we give just a clickable links, we call it a no interaction at all. And then when we come to a basic level of interaction, that they had to interact with the content to read and again to reply to that. So there are various levels, various degrees to which that happens. As a teacher, as an educator, we have to keep that in mind. So interactive content is where users actively participate rather than just passively reading, watching, or listening, right? For example,
these days you see that many education tools, that presentation tools are available where while presenting itself, user can interact with that presentation. Right? Ma'am, there is a request for Hindi from the participants. Haha, sure. I'm sorry. I hope you can see my full screen of the presentation, right? Not the presenter view. No, it's full screen. Ma'am, yes, ma'am. Okay, thank you. Yeah, thank you. Hindi में भी बोलेंगे जरूर. तो मैं क्या बोल रही हूँ, इंटरैक्टिविटी के बारे में जब हम सोचेंगे तो हमको ये भी सोचना है कि किस लेवल तक वो इंटरैक्शन है. सी, कोई भी अगर आप मोबाइल फोन में वीडियो देख रहे हो, नहीं तो कोई आपके लिसनर को आपने वीडियो दिया है या प्रेजेंटेशन दिया है, वो पॉज, फॉरवर्ड और रिवाइंड करते देखते हैं, वो भी इंटरैक्शन की तरह ही है. लेकिन आपके सब्जेक्ट में, आपके सब्जेक्ट का डिमांड, वो असेसमेंट जो आप क्रिएट कर रहे हो, इंटरैक्टिव रिसोर्स जो आप क्रिएट कर रहे हो, तो वो सब्जेक्ट क्या डिमांड कर रही है, क्या लेवल पे, कौन से कक्षा में, कौन से कक्षा के छात्रों को आप इंटरैक्टिव कंटेंट दे रहे हो, वो सब आपके मन में रहना चाहिए. राइट? अगर ए गया रे, लेट डंडा मां चल. Okay, when we talk about interactivity, this interactivity can be of three types. Usually, these are the major three types we all talk as an education technologist. Jab hum sochenge ki interactivity ke bare mein, teaching learning environment mein, Kevin Moray ka jo theory hai, 1989 mein hi usne iske bare mein bata diya. कि लर्नर और लर्नर के, छात्रों के बीच में जो इंटरेक्शन होता है, इट कुड बी ऑनलाइन और ऑफलाइन इन द क्लासरूम, हाँ, और टीचर और स्टूडेंट के बीच में जो होता है वो भी एक तरह की इंटरेक्शन है. नहीं तो लर्नर यानी कि स्टूडेंट और कंटेंट जो आप क्रिएट कर रहे हो उसके बीच में जो इंटरेक्शन होता है, अगर वो ऑफलाइन में रेगुलर और ट्रेडिशनल क्लासरूम में हो रहा है, तो आपके टेक्स्ट बुक में या आप जो बोर्ड में लिख रहे हैं, तो वो कंटेंट देख के ये छात्र, आपके छात्र कैसे रिएक्ट कर रहे हैं, वो भी एक तरह की इंटरेक्शन ही हो सकता है. लेकिन आजकल हम हाइब्रिड क्लासरूम के बारे में बहुत बात कर रहे हैं और ब्लेंडेड लर्निंग के बारे में बहुत बात कर रहे हैं. अगर हम इसके बारे में सोचे तो ब्लेंडेड लर्निंग या हाइब्रिड लर्निंग और फुली ऑनलाइन मोड में जब के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे लर्नर लर्नर की इंटरेक्शन कैसे हो सकती है. ऑफ कोर्स और छोटे कक्षाओं में नहीं हो पाएगा, लेकिन थोड़ा बड़े क्लासों में तो अगर आप एक फोरम क्रिएट करके दे दिए और आपने एक क्वेश्चन डाला है उसमें और आप स्टूडेंट से पूछा है कि आप इसके बारे में आपके व्यूज बता दीजिए, और जो अदर स्टूडेंट्स जो बताया उसके उसके ऊपर भी आप कमेंट कीजिए, ये भी हो सकता है. नहीं तो आपका, आपके कक्षा का एक ग्रुप है, कोई विकी पेज है या कोई एक सोशल मीडिया में एक सोशल लर्निंग का एक ग्रुप आपने सेटअप किया, वहां पे डिस्कशन करने के लिए आपने मौका दिया, तो वहां पे लर्नर और लर्नर के बीच में इंटरेक्शन हो सकता है ऑनलाइन में. ऐसे ही लर्नर और टीचर के बीच में, स्टूडेंट और टीचर के बीच में इंडिविजुअली भी एक्सचेंज नोट्स एक्सचेंज हो सकता है, कंटेंट एक्सचेंज हो सकता है, इंटरेक्शन एक्सचेंज हो सकता है. अगर केवल कंटेंट और छात्र के बीच में भी इंटरेक्शन हो सकता है. इस तरह के तीन तरह के जो इंटरेक्शंस है वो मेजरली हम देखते हैं टीचिंग लर्निंग एनवायरनमेंट में. बहुत और ज्यादा डीप नहीं जाएंगे हम इसके बारे में, लेकिन यहाँ पे जो तीन तरह के जो इंटरैक्शंस जो हम बात कर रहे हैं वो सब इंटरैक्टिविटी के बारे में अगर हम बात किए, तो अभी अभी आपने बता दिया कि कौन सा वर्ड या फ्रेज आपके मन में आएगा, एक्टिव लर्निंग जो बोला है आपने. ऑफ कोर्स एक्टिव लर्निंग तो होता है, लेकिन एक्टिव पार्टिसिपेशन की जरूरत है जब आप लेक्चर डिलीवर कर रहे हो, तो नहीं तो आपने कुछ कॉन्टेंट दिया है उसको, तो वो कैसे पार्टिसिपेट कर रहा है उस कंटेंट से. फॉर एग्जाम्पल लर्नर सोचता होगा, अगर स्टूडेंट सोचता है कि टीचर ने मुझे ये असाइनमेंट दिया है, बीच बीच में कुछ क्वेश्चंस पूछा है, लेकिन वो ग्रेडेबल नहीं है, लेकिन आप एज ए टीचर आप देख सकते हैं उसका पार्टिसिपेशन कैसा है,
जब आप क्रिएट कर रहे हो या इंटरैक्टिविटी उसका पार्टिसिपेशन कैसा है आप देख सकते हैं, जो इसका ग्रेडेबल एक्टिविटी नहीं हो सकता है, लेकिन उसका पार्टिसिपेशन कैसा है, एक्टिव है या पैसिवली बस ऑन करके कहीं चला गया है, वो भी देख सकते हो आप। यही तो एडवांटेज है इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग की, स्पेशली इंटरैक्शन की। और ये इंटरैक्टिविटी जो है कॉन्टेंट में वो एक्टिव लर्निंग को प्रमोट करता है, एक्टिव पार्टिसिपेशन को एंकरेज करता है और एक्टिव लर्निंग को प्रमोट करता है। और हम अभी अभी बात किए हैं कि ट्रैकिंग के बारे में, लर्नर बिहेवियर कैसा बिहेव कर रहा है वो कंटेंट के साथ, वो भी देख सकते हैं। लेकिन वो सब अगेन वो कॉन्टेक्स्ट में डिपेंड होता है, जहां कैसे किस तरह के एनवायरमेंट में है हम, किस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर है हमारे पास, उसके ऊपर डिपेंड होता है ये लर्नर बिहेवियर का ट्रैकिंग जो है। लेकिन वो भी एक वेरी इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे, हम जब हम इंटरेक्शन के बारे में बात करें तो ये तीनों बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और फाइनल लास्ट बट नॉट द लीस्ट वन है अपॉर्चुनिटी टू कम्युनिकेट। ये लर्नर को वो अपॉर्चुनिटी देता है इंटरैक्टिव कंटेंट, जैसे कि खाली आप एक पीडीएफ दे दो, उसके बाद आप लर्नर से आपकी आपके बातचीत जो होना है, इफ यू वांट टू टॉक टू द लर्नर इट शुड बी एनी अदर कम्युनिकेशन मीडियम जो होना चाहिए। बट देन व्हेन यू आर इन अ टीचिंग लर्निंग एनवायरनमेंट वेयर वहां पे जो इंटरैक्टिव कंटेंट जो आपने दिया है, तो वहां पे एक्टिवली द स्टूडेंट विल सी द comments that you provide, feedback that you provide for a wrong answer, or you want to give a hint to that particular question, particular that fill in the blank that you want to give. So he can communicate with the content. Not only that way, the pre-built feedback, lekin कभी कभी वो आपको फिर वापस communication भी भेज सकता है, वो भी हो सकता है। This way, interactive content promotes active learning. It active participation को promote करता है और learner tracking को allow करता है और learners को और teachers को communication करने की एक तरीका छोड़ देते हैं। तो कैसे interactive content को build करें हम? चलिए, इंटरैक्टिव कंटेंट इज वेरी वेरी यूजफुल। यस, वेरियस वेज दैट वी कैन यूज दिस डिपेंडिंग अपॉन द कॉन्टेक्स्ट दैट वी आर इन, ए टेक्नो पेडागॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर दैट वी हैव, डिपेंडिंग ऑन दैट वी कैन क्रिएट, दैट्स फाइन। बट देन हाउ टू क्रिएट इंटरैक्टिव कंटेंट? टीचिंग लर्निंग और इंस्ट्रक्शनल डिजाइन और एजुकेशन टेक्नोलॉजी में जो हम बात करते हैं इंटरैक्टिव कंटेंट के बारे में, दैट इज A tool that we use is called an authoring tool. जैसे कि author कौन है, रचयिता कौन है, जो book लिखता है ना, ऐसे ही content को जो prepare करते हैं, जो tool use करते हैं, उसको authoring tool माना जाता है। ये authoring tool बहुत तरह के होते हैं, कुछ articulate storyline करके है, captivate है, camtasia है, iSpring है, और कोर्स लैब करके एक है। कुछ टूल्स फ्री होते हैं, कुछ टूल्स फ्री एंड ओपन सोर्स होते हैं, कुछ टूल्स प्रीमियम भी होते हैं। ये डिफरेंस क्या होता है, फ्री प्रीमियम क्या होता है? जैसे कि कुछ टूल्स है जो आप, फॉर एग्जांपल आपने जो गूगल डॉक्स को यूज कर रहे हैं, तो ये फ्री टूल ही हुआ है ना, ऐसा कुछ नहीं कि उसका थोड़ा ज्यादा कुछ एडवांस्ड फीचर्स है जो आप पे किए तो आते हैं। अभी तक तो नहीं है, शायद हो सकता है फ्यूचर में, जो मैं एग्जांपल दे रही थी। तो और कुछ टूल्स होते हैं कि बेसिक आपको दे देते हैं, फॉर एग्जांपल कैनवा लीजिए, जहां आप इंफोग्राफिक्स प्रिपेयर कर सकते हैं। वहां पे बेसिक में तो अगर आप टीचर के अकाउंट नहीं लिए, अगर खाली फ्री बेसिक अकाउंट लिए हैं, तो वेरी बेसिक फीचर्स आपको मिलते हैं, उसको प्रीमियम बोलते हैं। उसको अगर आप पे करें तो प्रीमियम हो जाता है, प्रीमियम जो फीचर्स हैं वो आपको आ जाता है, जैसे कहूट हो। लेकिन ये फ्री एंड ओपन सोर्स क्या होता है? कमर्शियल यानी हम सबको पता है, जहां पे करके हम लेते हैं। फ्री एंड ओपन सोर्स, ओपन सोर्स के बारे में पहले आपको बताना चाहती हूँ।
ओपन सोर्स यानी कि जो भी सॉफ्टवेयर टूल है वो पब्लिकली उसका कोड अवेलेबल होता है. जो जो लोग उसको डेवलप किए हैं वो पूरा उसके पीछे का जो कोड है पूरा वो गिटहब में छोड़ देते हैं. अगर यू आर अ डेवलपर और यू हैव अ कंपनी विद सम डेवलपर्स हु नोज द टेक्नोलॉजी, यू कैन कस्टमाइज दैट पर्टिकुलर टूल द वे यू वांट इट. दैट इज अ ओपन सोर्स टूल. ओपन सोर्स टूल्स के बारे में और एक बात बोलना चाहती हूँ कि बहुत लोग पूछते हैं मुझे, इवन हियर आई वॉन्ट टू एक्सपेक्ट सम क्वेश्चंस हियर. आई डोंट नो व्हाई आई एम नॉट एबल टू सी माय चैट. या वेरी फनी, आई एम नॉट एबल टू सी द चैट. इफ देयर इज एनीथिंग प्लीज डू लेट मी नो मोनिका मैम. अगर चैट में कोई बात कर रहे हैं तो अनम्यूट करके भी बात कर सकते हैं कि यहाँ पे. आई विल जस्ट चेक. Yeah, ma'am. Thank you. I don't know why I'm not able to open the chat here. Ma'am, nothing as such. Only one thing. Could you please repeat the tool's name? Has come. हाँ, ठीक है, ठीक है. वो H5P है. Story Articulate Storyline, Adobe Captivate, TechSmith Camtasia, iSpring, CourseLab. ऐसे बहुत सारे हैं. Right? Articulate Rise. Okay. लेकिन ये जो हम बात कर रहे हैं फ्री एंड ओपन सोर्स, अभी वो सब बहुत सारे कमर्शियल टूल्स हो गए. और फ्री एंड ओपन सोर्स टूल्स के बारे में हम जब अभी बात कर रहे हैं, ओपन सोर्स यानी कि अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया है जो सॉफ्टवेयर टूल है उसका पूरा जो पीछे का जो कोड है वो हमको अवेलेबल होता ही है, एंड देन यू कैन कस्टमाइज इट इफ यू हैव दैट पावर. लेकिन ओपन सोर्स टूल्स के बारे में और एक बात बोलना चाहती हूँ कि बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि मूडल है, LMS है, ओपन सोर्स HYP है ओपन सोर्स, लेकिन उसका कुछ पैसे लगते हैं. इट्स नॉट, द टूल इज अवेलेबल फ्री, इट्स अ ओपन सोर्स टूल. लेकिन जो वो टूल को जहाँ रखना है वो एनवायरमेंट जो होना चाहिए हमको उसकी जरूरत पड़ती है, वो एनवायरमेंट की जरूरत पड़ती है. यहाँ पे एक एनालॉजी मैं एग्जांपल देना चाहती हूँ. अगर किसी ने आपके फ्रेंड ने आपको 3D हाउस का प्रिंटिंग करके भेज दिए हैं, 3D हाउस माने कि रियल हाउस, इट इज पॉसिबल दीस डेज, राइट? इट्स अ 3D हाउस. यू कैन मेक इट एज अ 3-bedroom 1 और यू कैन मेक 2-bedroom 1 मेकिंग वन रिमूविंग 1-bedroom और मेकिंग इट अ 2-bedroom हाउस. लेकिन जहां वो लेके आएंगे, लेकिन कहां पार्क करेंगे वो हाउस? Either you should have a place to hold that particular 3D printed house or आपके छत में प्लेस होना चाहिए जहां आप रखेंगे, राइट? ऐसा फ्री में आपको मिल गया है घर, लेकिन उसको रखने के लिए जगह तो चाहिए. वो जगह को खरीदना पड़ेगा आपको, वो एनवायरमेंट को खरीदना पड़ेगा, वो एनवायरमेंट के लिए पैसे देना पड़ता है. ऐसे वाले है कुछ ऑप्शंस. सो वो देख के बहुत लोग सोचते हैं कि ये ओपन सोर्स टूल भी खरीदना पड़ता है. नो, दैट इज द डिफरेंस. ओपन सोर्स टूल इज ऑलवेज अ ओपन सोर्स एंड अ फ्री वन विद अ GNU लाइसेंस, बट द एनवायरमेंट दैट रन्स, वी नीड दैट पर्टिकुलर एनवायरमेंट. और एक एग्जांपल देना चाहती हूँ, ऑपरेटिंग सिस्टम्स में लिनक्स होता है, उबंटू लिनक्स फ्री मिलता है हमको, लेकिन उसको ऑपरेट करने के लिए हमको सिस्टम की तो जरूरत पड़ती है, उसमें लोड करना चाहते हैं हम, है ना? वैसा एनवायरमेंट तो चाहिए. तो आज हम बात कर रहे हैं इंटरैक्टिविटी के बारे में और वो जो ऑथरिंग टूल्स जो सपोर्ट करते हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं. वो टूल है ओपन सोर्स और फ्री टूल लेंगे हम, वो है H5P. ये H5P, इसके मतलब क्या है? एक्चुअली इसका फुल फॉर्म है HTML5. ओके, इट्स अ कंप्लीटली फ्री एंड ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी. इट्स लाइसेंस्ड विथ MIT लाइसेंस. एंड द ब्यूटी ऑफ दिस टूल इज दैट देर आर डेमोज एंड डाउनलोड्स एंड ट्यूटोरियल्स एंड डॉक्यूमेंटेशन वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड एंड अवेलेबल. द कम्युनिटी इज वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी ओवर देयर. देर आर पीपल like me, like you, there are teachers, there are academicians, there are technical persons. They come and they talk and they just express
उसका दिक्कत जो होता है उसके क्रिएटिंग में, वेरी वेरी इजिली यू कैन फाइंड आंसर्स एंड ट्यूटोरियल्स एंड डेमोस आर वेरी वेल एस्टैब्लिश्ड ओवर देयर. ये टूल के साथ हम वेरी इजिली नॉट ओनली क्रिएट कर सकते हैं बट इजिली शेयर और रीयूज भी कर सकते हैं. और बीइंग अ HTML5 कंटेंट, ये ब्राउजर फ्रेंडली होता है, यानी कि डिवाइस फ्रेंडली रेस्पॉन्सिव कंटेंट का हम बना सकते हैं, यानी कि कोई भी डिवाइस में जब आप यूज करेंगे तो वो दिखाई देता है. लेकिन अगर कुछ लोग यहाँ कुछ मैंने देखा है अराउंड 14 और 16 पीपल दे हैव ऑलरेडी एक्सपेरिमेंटेड विथ H5P हियर. सो अगर आपने थोड़ा बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट किया हो विथ वीडियोज एंड ऑल, यू माइट हैव सीन दैट अगर हम मोबाइल फोन में देख रहे हैं तो थोड़ा उसका अच्छा से, अनलेस यू टर्न द मोबाइल दिस साइड यू कांट सी अ प्रॉपर वीडियो. दोस काइंड ऑफ सिंपल प्रॉब्लम्स वर देयर बट देन देयर आर सॉल्यूशंस नाइसली अवेलेबल इन द कम्युनिटी. व्हेन यू गो एंड आस्क अ क्वेश्चन दे सिंपली गिव यू आंसर्स. बट मोस्ट ऑफ द कंटेंट इज डिवाइस फ्रेंडली, इट्स रेस्पॉन्सिव कॉन्टेंट. इट्स नॉट ओनली इजी टू क्रिएट बट ऑल्सो इजी टू शेयर एंड मॉडिफाई. सो वॉट वी कैन डू विथ H5P. With H5P, like we can create interactive content, interactive videos where we can insert interactions between videos. अगर आपके पास एक वीडियो है इसके अंदर हम क्विजेस डाल सकते हैं, जैसे कि ड्रैग एंड ड्रॉप जैसा गेम्स डाल सकते हैं, प्रेजेंटेशन डाल सकते हैं, इमेजेस डाल सकते हैं, और दिस विल मेक आपका जो वीडियो है उसका और एनरिच लर्निंग एक्सपीरियंस और ज्यादा अच्छा बन जाती है, रोचक और रोमांचक. और आपने जो एक वर्ड भेजा है उधर अभी मैंने जब पूछा, यस वो तो हो सकता है, लेकिन अब जब आप पेडागोजी के बारे में सोचेंगे तो किस लेवल पे आप कौन से कक्षा के छात्रों को आप दे रहे हैं कॉन्टेंट उसके ऊपर डिपेंड होता है. और किस लेवल की, फॉर एग्जाम्पल इफ यू टेक अ ब्लूम्स टैक्सोनॉमी, देर आर वेरियस लेवल्स राइट, from remembrance, understanding to the lower order thinking levels to higher order thinking levels. जैसे कि आप क्या देना चाहते हैं वो आपके students को, it depends on how you want to create, how your assessment. कुछ ऐसा होता है कि कुछ fill in the blanks होते हैं कि जैसे आप hint भी दे सकते हो, not just simple fill in the blanks, right? You can see here a feedback हो सकता है, जो हमने अभी अभी बात किए हैं interaction के बारे में, in the very beginning interactivity gives an opportunity to communicate with the content with the learner or with the teacher. As a teacher, as an educator, you are creating, you are authoring some content. So when you take that content, and there some content types allows you to give you a very good feedback along with correct and wrong choice. For example, here I have taken a complex fill in the blanks. If there are already people who are already experimented with the H5P, you can always experiment with now in this session with a complex fill in the blanks, also looking at the tutorial later on in the practice session. Okay, so that way this content allows us to create from a very basic level of understanding or remembrance level of assessment to the HOTS, higher order thinking skills. Jaise documentation tool ek rehta hai, jaise aap ek scenario based assessment, a case based assessment, application oriented assessment bhi aap de sakte hain. जैसे कि ये जो हमारे ये अगर आप HYP.org में जाके देखेंगे तो मोर देन 50 वैरायटीज ऑफ कंटेंट टाइप्स आर अवेलेबल ओवर देयर. थोड़ा बहुत तो सेग्रीगेशन हो गया है वहां पर, लेकिन मैंने सोचा कि इनको एक पीरियोडिक टेबल जैसा बना के, ये इमेज भी पब्लिकली अवेलेबल है, मैं बाद में शेयर करती हूँ लिंक आपको. ये सब जो है यहाँ पे पीरियोडिक टेबल जैसा दिख रहा है, ये पूरा H5P कंटेंट टाइप्स है, उसके बारे में जो इंफॉर्मेशन है हॉटस्पॉट्स के यूज करके मैंने इसको बनाया. पहले इमेज बनाया और उसके ऊपर हॉटस्पॉट्स डाल दिए. तो मैंने सेग्रीगेट किया है ये टूल्स को, खाली प्रेजेंटेशन है,
जैसे कि अभी आप सोचेंगे तो ब्लूम्स टैक्सोनॉमी के बारे में द लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स के में आप रिमेम्बरेंस और अंडरस्टैंडिंग लेवल पे देखेंगे तो खाली प्रेजेंटेशन टूल यूज कर सकते हैं. अगर आप खाली टास्क देना चाहते हैं तो H5P के बारे में ये जानना बहुत बहुत जरूरी है. जैसे कि यहाँ पे प्रेजेंटेशन टूल है या टास्क है, प्रेजेंटेशन विथ टास्क है. जैसे कि टास्क का जो है वो खाली आप वही एक ही टास्क बना सकते हैं. अगर आप लिए हैं प्रेजेंटेशन विथ टास्क के साथ, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कोर्स प्रेजेंटेशन है, ऑरेंज में जो है इंटरक्टिव बुक है, इंटरक्टिव वीडियो है और ब्रांचिंग सिनेरियो है, ये सब उसके ऊपर इसके अंदर आप टास्क डाल सकते हैं. जैसे आप कंटेंट प्रेजेंट करेंगे और इसके अंदर फिर आप टास्क डाल सकते हैं. ये पिंक में जो है ऑडियो बेस्ड है, लेकिन ऑडियो बेस्ड जब आप क्रिएट करेंगे ये भी मन में दृष्टि में रखना चाहिए कि कभी कभी ब्राउजर के साथ कुछ दिक्कत हो सकता है. अगर आपका किस लेवल का स्टूडेंट्स है उसके उसका कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सब देख के ये ऑडियो वाला यूज करना है. ओके, देर आर वेरियस अदर टाइप्स, लाइक अभी अभी बीटा वर्जन में भी एक चल रहा है एंड देर इज वन मोर टूल एआर स्कैवेंजर करके एक आया है, वो भी नया नया आया है. और एक क्रॉसवर्ड करके एक है, जैसे लैंग्वेज टीचर्स को बहुत यूज होता है वो. Because crossword is something that you can use even for a lower order thinking skills and also higher order thinking skills. यहाँ पे एक example मैं बोलना चाहती हूँ crossword के बारे में. Like not just for a language, even for a science you can use it if you think if creatively. See, if you straight away you give a crossword like what we see in our regular books and magazines or even in textbooks behind we'll see some crosswords, right? So, वो remembrance और understand के बारे में दे सकते हैं कि छात्र को खाली उसको याद करके लिखना है वो word क्या है, इसका meaning क्या है. लेकिन application oriented जो लिखना है तो आप ऐसा दे सकते हैं. Example है कि आप ऐसा दे सकते हैं, नेम द बिल्डिंग विच इज बिल्ट बाय सो एंड सो इन दैट कंट्री, और इसका कुछ आप पूरा दे सकते हैं. एंड देन यू जस्ट लीव अ क्लू अबाउट दैट वर्ड दैट यू आर टॉकिंग अबाउट. देन यहाँ पे लर्नर उसका नॉलेज अप्लाई करना चाहिए, राइट? सो यू हैज टू रिमेंबर, यू हैज टू यू शुड फर्स्ट अंडरस्टैंड दैट क्वेश्चन व्हाट यू आर आस्किंग एंड देन यू हैज टू रिमेंबर एंड देन अप्लाई व्हाट एवर द हिंट्स you have given to them and then answer that. So that way, all content types, you can think Bloom's taxonomy level and then use it. Whenever you create any assessment using any tool or you are creating any content, you have to think in those lines. It's not that because I know this tool, I will use it. नहीं, मुझे पता है मैं यूज करूंगे ICT टूल, मुझे ऐसे ही ट्रेनिंग दे दिया गया है, बस मैं यूज करूंगा. ऐसा नहीं है मैं यूज करूंगी या यूज करूंगा. सो ऐसा नहीं है. सो यू हैव टू थिंक वेदर योर एनवायरमेंट इज डिमांडिंग, योर सब्जेक्ट इज डिमांडिंग और योर लर्नर्स नीड दैट काइंड ऑफ एक्टिविटी, देन यू हैव टू क्रिएट, राइट? सो हम अभी देखा है HYP के बारे में कि 50 varieties of content types that you can create. It's really overwhelming. लेकिन कहाँ क्रिएट करना है, कैसे क्रिएट करना है, कैसे शेयर करना है. Like I have seen in one of the question answers in Google form today. I'm sorry. That somebody wrote that I have created in hyp.org. Remember, hyp.org is just for a trial purpose. Please don't use hyp.org to create your content. That is only for a testing purpose. I knew many teachers who created hundreds of them in that. But remember, all of them will go with the open license into OER Hub very soon. If you want to create any content type, then use any of these. Either you should have a HYP enabled website, like Drupal. अगर कोई computer science के teachers हो तो उनको समझ में आ जाएगा कि WordPress या Drupal का site आपके पास है.
नहीं तो कोई ऐसा कंटेंट पोर्टल है लाइक दीक्षा सपोर्ट्स HYP नाउ इफ आई एम नॉट रॉन्ग एंड यू आर क्रिएटिंग कंटेंट ओवर देयर यस यू कैन डू दैट राइट और यू हैव योर स्कूल और योर इंस्टीट्यूशंस हैव लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम लाइक मूडल और एनी अदर कैनवस इंस्ट्रक्चर का जो कैनवस है वो HYP plugin अगेन अ फ्री वन इट विल सपोर्ट राइट ये सब हमारे पास नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं यू कैन यूज अ डेस्कटॉप एप्लीकेशन और यू कैन यूज डायरेक्टली ऑनलाइन वर्जन ऑफ लूमी टूडे वी विल बी प्रैक्टिसिंग ऑन लूमी एंड देर इज वन मोर ऑप्शन फॉर टीचर्स इज HYP catalog.in इट्स वन ऑफ इट्स काइंड वेरी फर्स्ट that in India that we came up with this option where teachers can come and register and then create content but with a open license. I hope you all now aware of, I think yesterday you had a class on that you are aware of open educational resources and open licenses, right? So do, and also remember, जो आपने HYP.org में जो क्रिएट किए हैं वो सब पब्लिक लाइसेंस के साथ HYP OER हब में चला जाएगा ओके एंड इफ यू यूज अ डेस्कटॉप एप्लीकेशन सो हाउ कैन वी शेयर दिस इज ऑल्सो वन क्वेश्चन राइट सो इधर यू कैन शेयर विथ योर यूजर्स एज अ HTML फाइल सिंपली यू डोंट हैव एनी लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम बट यू कैन क्रिएट यू कैन एक्सपोर्ट इट एज अ सिंपल HTML फाइल एंड शेयर विथ योर users even you use a desktop application or you have any learning management system or you have a option to like a WordPress site or a Drupal site with a proper infrastructure then you can see the attempts you can track the learners that's what I'm talking about here if you want you are not just building the information but you want to track your learners how they did and then what are all the attempts that you have given unlimited attempts to them but then whether they completed or they successfully completed in the sense they have gone through till the end of that particular resource that you have given success means they achieved that pass grade that they have you have mentioned that maximum score that you have mentioned if you see here if the score is 2 maximum score is 21 that student spent 29 seconds but only completion is marked success is not marked when you click on that view report you can see a clear cut report and how they actually interacted with see when you don't have any learning management system or a site that supports this report tracking then you can always explore a Lumi Analytics. Lumi is a desktop application where you can download and use it. And you can send a HTML file to your user and they can send you back a file with the interaction, how many ever times they do interacted with you. And then you can put all that return files from your user into one folder and you can experiment with Lumi Analytics. And one more thing I want to tell you, if you are capable, there is an option for HYP SaaS solution. What is a SaaS solution? Software as a service. I told you that an open source tool always requires an environment, right? So this HYP is an open source tool. It requires a browser. Actually, as the name suggests, HTML5. So if we want to see a HTML code, that you need a browser, right? So it all requires a browser and an environment where it can run. So if you don't have any of that, then what you can do is you can take HYP.com's SaaS solution. You can buy a license and then you can create over there. Now you all know that you can create interactive content and then you can save and share as a HTML file or a SCOM package, shareable content object reference model, we call it. It's a pure technical term. Sometimes some learning management systems prefer this SCOM for a reporting purposes. It used to be, now no more they are using anyway, but Lumi is providing that. Or you have a learning management system or a content management system like a Drupal or a WordPress, you can create. Very easily, you can create, share, and download, and use. But remember, you have to respect copyright. In demo session, we will see how even you can download and reuse already available HYP content types. Okay, so today we all will be looking at this
option in the browser. I will give you this in the chat. Don't worry. First, let me explain you. And then we will go for a hands-on session. There is a app.lumi.education. Even in your mobile phone, you can open this. You can register and then log in. Here itself, you have an option to download of a desktop version. You need not to download a desktop version. If you are connected always, you can have a online option. Today, we are doing only online. So when you register, when you come to your dashboard, this is what you will see: public content, my content, create new content, or upload your content. Okay, so we will explore this now. And then here, if you are using an online option, you will ask me a question: how do we share? If you observe this, let me show you this. See, this is my content type, and this is a share a link or a download option is given here. When you create a content inside this Lumi online option. So that is also possible. And today we will now do a practical thing, Lumi education. And also I'll explain you various content types. Remember, whether you create in a LMS or a CMS or in a WordPress or in a HYP.com, if you have a license, or you are doing in any other portal like Deeksha, or you are creating in Lumi, editor interface will be similar. There won't be any change. Okay. And today, whatever you create, the content type, you will be sharing in this form. Okay. You please take a photograph of this, or I will share, I think Monica ma'am will share this in the chat or in your group to submit your assignment. So today, you please submit whatever we create. I always believe in Alvin Toffler's quote: learn, unlearn, and relearn. Right? Sometimes we learn and sometimes we have to unlearn certain things to relearn a new updates. I always believe in that, with that motive. And let me share my browser now. Let us all do together. Main ek ek karke fir aapko thoda time deti hun. Aap fir se mere saath kijiye. Either mobile mein ya online mein. Main abhi mujhe हिंदी में, सॉरी, आई एम सो सॉरी. ओके, क्रॉसवर्ड आपने बनाया है, वर्कशीट्स एक्सीलेंट. देयर इज वन मोर थिंग है, यहाँ पे H5P यूनिकोड सपोर्ट करता है, यानी कि अगर आप यूनिकोड में टाइप कर रहे हो, कोई भी लैंग्वेज यहाँ पे डाल सकते हैं. ओके, ठीक है, चलिए. आई विल शेयर नाउ screen, that let us all do it together. Any more doubts till now? मैम एक बार और दोहरा दीजिए, थोड़ा आवाज चली गई थी, सिस्टम समझ में नहीं आया. कौन सा कहा? ये जो अभी आपने बार कोड बताया था वो समझ नहीं आया क्या? हाँ, वो क्या है? हाँ, क्यों है कि हाँ, ये जो बार कोड है वो उसके कि जो जहां आपको असाइनमेंट को सबमिट करना है, खाली आज का असाइनमेंट जहां सबमिट करना है वो लिंक है, उसका लिंक है. ओके, या वो लिंक तो मैं फिर से आपको देती हूँ, डोंट वरी. आई थिंक आई नीड टू शेयर दैट लिंक अगेन. आई विल शेयर दैट लिंक. पहले हम डू वी नीड टू गो ऑन दैट लिंक? नहीं, अभी नहीं, थोड़ा देर के बारे में. स्कैन द कोड आपके मोबाइल से जा सकते हैं, नहीं तो मैं यहाँ लिंक देती हूँ. अभी पहले हम एक प्रैक्टिकल करेंगे, अभी डेमो सेशन या आप हैंड्स ऑन सेशन करेंगे, उसके बाद फिर मैं वो लिंक देती हूँ आपको. ठीक है, तो अभी हम एक डेमो सेशन करेंगे. आप सब यहाँ पे आ जाइए. मैम लूमी के वेबसाइट पे जाके हमने रजिस्टर कर लिया है, और जैसा आप दिखा रही थी वैसा पेज खुल चुका है. हाँ, वही वही मैं अभी वही आपको दिखा रही हूँ. हाँ, शायद हमारा स्क्रीन दिख रहा है ना सबका? यस मैम. हाँ, यस मैम.
या ये जो लिंक है मैं फिर आपको चैट में किसी ने प्लीज डाल दीजिए, वहां पर चैट में डाल दीजिए। ये लिंक जो है app.lumi.education है, उसका लिंक आप चैट में डाल दीजिए प्लीज। हाँ तो आप यहाँ रजिस्टर कर दीजिए लॉगिन के लिए। तो मेरा लॉगिन है, आई होप आई रिमेम्बर, नहीं ओके तो मैम, ये फिर अभी हम डेट। लोग को लूमी पे जाना है ना? हाँ, आप सबको ये app.lumi.education में जाके रजिस्टर कर दीजिए ऑनलाइन में ही। कोई डाउनलोड वनलोड का कोई जरूरत नहीं है, खाली रजिस्टर कर दीजिए। आप सबका यहाँ पे रहना चाहिए। आई एम नॉट एबल टू ओपन माई चैट, आई डोंट नो वाई। हो गया मैम। ओके okay. तो रजिस्टर करने के बाद आपको ऐसा स्क्रीन दिखाई देगा। एक्सक्यूज मी मैडम, हाँ जी बोलिए। मैडम वो रजिस्टर करने के लिए जब यूजर नेम एंटर करते हैं ना, तो उस समय जो नाम डालने के बाद भी वहां पे बताते हैं कि इनवैलिड यूजर नेम करके, नहीं, आप जो डाल रहे हैं आपका ईमेल डाल विदाउट स्पेस। विदाउट स्पेस, जी हाँ सर, जी हाँ मैडम, विदाउट हाँ विदाउट स्पेस कर दीजिए। स्पेस। अच्छा, ओके। ओके तो मैं आगे बढ़ू यहां से? मैम मैं इसको रजिस्टर नहीं कर पा रहा हूँ मैम। क्या वेट मैम, दिख वेट रहा है मैम? वहां पे मैम, लूमी डेस्कटॉप और लूमी क्लाउड दिख रहा है, क्या करना चाहिए? ये लूमी का मैम वेबसाइट जस्ट गिव अस अ फ्यू मोर मिनट्स। या श्योर। हाँ क्या है? पासवर्ड, डेस्कटॉप और पासवर्ड क्लाउड में क्या चीज मैम, करना है मेरे मैम? फोन पे लूमी हाँ डेस्कटॉप और लूमी क्लाउड दिख रहा है, तो क्या करना चाहिए उसको? एक मिनट मैं बता देती हूँ, मैं भी देख के मोबाइल में देख के बोलती हूँ आपको। साइन इन टू लूमी आएगा, नहीं साइन का ऑप्शन नहीं आ रहा है मैम। ऊपर में लॉगिन है, ऊपर में मैम रजिस्टर में थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा ऊपर है में मैम। राइट साइड जो है लॉगिन है। लॉगिन या रजिस्टर करके दो आता है, जैसे कि शायद आप देख सकते हाँ मैम, हैं। रजिस्टर आ रहा है, रजिस्टर आ, रजिस्टर करना हाँ होगा। हाँ रजिस्टर कर दीजिए, कोई डाउनलोड की कोई जरूरत नहीं है। मैम पासवर्ड में क्या होगा मैम? आपका जो मन चाहे वो पासवर्ड डाल दीजिए। यूजर नेम में अपना नाम, हाँ विदाउट स्पेस खाली एक वर्ड डाल दीजिए। और ओके आपके ईमेल पर एक वेरिफिकेशन जाएगा, उसको वेरीफाई कर दीजिएगा, ओपन हो जाएगा वो सीधे। हाँ हो नहीं रहा है, लॉगिन नहीं हो रहा, साइन इन नहीं हो पा रहा। कोई कोई दिक्कत नहीं मैम, है। साइन इन नहीं हो एक वेरिफिकेशन साइन इन वहां पे के हो जाता है मैम। आप राइट। जब सिस्टम पर लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालेंगे तो उसके बाद वो वेरिफिकेशन के लिए ईमेल आ जाएगा, आपको वो ईमेल एक्सेप्ट करना है पहले, नहीं तो नहीं होगा। हाँ तो मैं ईमेल हुआ हमारा, ईमेल तो एक्सेप्ट किए सर, लेकिन फिर भी नहीं हो रहा है। वो तो किया लेकिन ईमेल एक्सेप्ट करने के बाद भी नहीं हो रहा है। ईमेल एक्सेप्ट करने के बाद आपने जो यूजर नेम डाला है वो याद कर दीजिए, नहीं तो आपका ईमेल जो आपने दिया है वो ईमेल डाल के
पासवर्ड फिर डाल के आप लॉगिन कर दीजिए। पहले जब रजिस्टर करेंगे तो आपको एक ईमेल आएगा, उसको आप वेरीफाई कर दीजिए, फिर लॉगिन कीजिए। मैम यूजर नेम कंटेंट्स इनवैलिड कैरेक्टर्स दिख रहे हैं, कंटेंट्स इनवैलिड कैरेक्टर्स। हाँ तो आपने इनवैलिड कैरेक्टर किया होगा, आपका खाली नाम ओनली नेम डाला है। हाँ जी बोलिए मैम। मैंने अपने मोबाइल में किया हुआ है और ये 3-4 बार क्लिक करने के बाद हुआ है, लिंक को मैंने 3-4 बार क्लिक किया, अलग अलग लिंक मुझे मिली थी ईमेल पे, तो शायद सब और लोगों को भी ऐसा हो रहा हो। हाँ तो आपका इंटरनेट कनेक्शन के बारे में भी डिपेंड होता है, वो कभी कभी वो स्लो हो जाएगा तो वैसा भी हो सकता है कभी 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 कभी। आपका इंटरनेट मुझे वेरीफाई करने के लिए मेल नहीं आया। आएगा, क्यों नहीं आया, आप करेक्ट डाले तो आएगा ही है। मैम यूजर नेम में प्रॉब्लम हो रहा है, यूजर नेम क्या होगा, आप अपना नाम होगा तो। हाँ कोई नाम, आप नाम डाल दीजिए, फॉर एग्जांपल लेट मी साइन आउट एंड शो यू। नाम के बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए। यूजर नेम में स्पेशल कैरेक्टर नहीं चलेगा, कोई स्पेस नहीं चलेगा, नहीं ओनली नेम लिख रहा है तो। जैसे कि आप देखिए मेरा स्क्रीन, एक्सक्यूज मी मैम, मेरा स्क्रीन देख रहे हो, कनेक्शन इज नॉट प्राइवेट शो कर रहा है मेरे में। Okay. Your connection is not private. That is your connection problem, sir. यहाँ तो कोई ऐसा कोई इसके सॉफ्टवेयर के साथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरा तो मैं लॉगिन हो रहा है, लॉगिन हो करके छोड़ दे। ईमेल सक्सेसफुली वेरीफाइड, फिर लॉगिन पे जाए। हाँ फिर लॉगिन पे जाके आप ईमेल एड्रेस या यूजर नेम डाल के पासवर्ड डाल दीजिए। दिस इज हाउ यू रजिस्टर। पासवर्ड क्रिएट करना है मैम, लॉगिन पर जा करके हमने किया तो लॉगिन पे जा करके फिर रिसेंट ईमेल लिख देना। नहीं मैम, लॉगिन बटन क्लिक करने पे पब्लिक कंटेंट, माय कंटेंट, क्रिएट न्यू कंटेंट ऐसा फोन पे दिख रहा है। अपलोड योर कंटेंट एंड सेव इट। यस यू हैव टू स्टे देयर। ईमेल वेरिफिकेशन से हो रहा है मैम, आगे बढ़ जाए। हां तो नाउ आई विल गो फर्दर। ओके लेट मी फॉर एग्जांपल मुझे ईमेल वेरिफिकेशन आ गया है तो मेरा ईमेल में डाल के लॉगिन हो रही हूं। तो ऐसा दिखाई देगा आपके मोबाइल में। ओके बट आई ऑलवेज इंसिस्ट दैट यू शुड अटेंड एनी ऑफ दिस काइंड ऑफ वेबिनार्स विद योर लैपटॉप। मैम यूजर नेम जो है वो इनकरेक्ट बता रहा है। तो आपका कोई प्रॉब्लम है मैडम, आई कैन नॉट हेल्प यू, आई शुड हैव शोड यू राइट। अब स्पेस या कुछ हुआ होगा वहाँ पर। मैम नाम के बाद भी स्पेस नहीं होना चाहिए। हेलो एक्सक्यूज मी मैम, स्पेस नहीं होना चाहिए। ये मैम प्रॉब्लम के बीच में कोई स्पेस, कोई स्पेशल कैरेक्टर यूज ना करें। हाँ तो आई विल गो फॉरवर्ड नाउ बिकॉज इट्स 3:00 बिकॉज यू ऑल्सो नीड सम टाइम टू प्रैक्टिस। सो हियर यू हैव अ यहाँ पे जो है डैशबोर्ड है, पब्लिक कंटेंट है, माय कंटेंट, क्रिएट न्यू कंटेंट, अपलोड कंटेंट, शेयर्ड लिंक्स और सेटिंग्स। ओके तो यहाँ पर है हम पब्लिक कंटेंट यानी कि जो ऑलरेडी लोग क्रिएट किए हैं उसके हम देख सकते हैं उसको। माय कंटेंट है जो हमने क्रिएट किया है, तो क्रिएट न्यू कंटेंट पे क्लिक करेंगे हम अभी। ओके ये जो एडिटर आया है यहाँ पे क्लिक किया तो थोड़ा पीछे चला जाएगा ये, तो हमको थोड़ा ऐसा अच्छा दिखेगा, नाइस। ओके ये पॉप अप जैसा आएगा अगर आप इसको बटन में क्लिक किए तो अच्छा स्पेस होगा। जो हम बात कर रहे थे 50 वेराइटीज ऑफ कंटेंट टाइप्स इसमें है। ओके तो हम यहाँ पे आज पहले करेंगे मल्टीपल चॉइस है, क्विज क्वेश्चंस है, क्या डिफरेंस यहाँ पे मैं बोलना चाहती हूँ। अगर आप मल्टीपल चॉइस लेंगे तो एक ही क्वेश्चन आप क्रिएट कर सकते हैं। ओके तो यहाँ पे हम क्विज क्वेश्चन सेट लेंगे यानी कि वेरियस टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस इसके अंदर हम डाल सकते हैं। पहला एग्जांपल हम लेंगे क्विज का। मैम सॉरी टू इंटरप्ट बट I just missed out. We have been after create content or new content. We have to go in. Create new content पे क्लिक कीजिए. And come to
क्विज इन, यहाँ पे अगर आप डिटेल्स में क्लिक किएंगे तो यहाँ कंटेंट डेमो का एक लिंक है, अच्छा स्क्रीनशॉट्स भी दिया हुआ है, इसका ट्यूटोरियल भी आप कंटेंट डेमो में देख सकते हैं. ओके, सो इधर यू क्लिक ऑन दिस यूज और डायरेक्टली यू डबल क्लिक ऑन दिस क्विज. तो फिर से मैं बोल रही हूँ, यहाँ पे आप डैशबोर्ड में आइए, क्रिएट न्यू कंटेंट में क्लिक कीजिए, आप यहाँ क्विज क्वेश्चन सेट को ढूंढिए और उसको डबल क्लिक कीजिए और क्लिक ऑन डिटेल्स एंड क्लिक ऑन यूज. ओके, शैल आई डबल क्लिक दिस क्विज? यस मैम, यस मैम. हाँ, यहाँ आ गए थे आप. ओके, दिस इज द क्विज क्वेश्चन सेट दैट वी आर गोइंग टू क्रिएट. यहाँ पे ट्यूटोरियल की लिंक दी हुई है, एग्जाम्पल भी दिया हुआ है. ओके, बाद में आप देख सकते हैं इफ यू वॉन्ट अ वेरी डिटेल्ड ट्यूटोरियल. h5p.org में आप गए तो बहुत सारे अच्छा सा ट्यूटोरियल्स भी देख सकते हैं, बाद में हम वो एक्सप्लोर करेंगे. पहले हम सीखेंगे कैसे कॉन्टेंट क्रिएट करके कैसे शेयर करेंगे. तो ये कंटेंट टाइप है, वैरायटी है क्विज क्वेश्चन सेट. इसमें आप वेरियस तरह के क्वेश्चंस आप डाल सकते हैं. कोई भी कंटेंट टाइप हो H5P में, पहला आप टाइटल देते हैं इधर. ओके, वो टाइटल के बाजू में एक छोटा बटन रहता है, वहां पर मेटा डेटा करके रहता है. ये मेटा डेटा यहाँ पे क्यों देना है हमको, यहाँ पे मेटा डेटा में क्या दे सकते हैं हम, हमारा टाइटल दे सकते हैं और यहाँ पे वेरियस टाइप्स ऑफ लाइसेंसेस आपको दिखाई देगा. आई थिंक माय ब्राउजर नीड टू गेट अपडेटेड, दैट्स व्हाई यहाँ पे EN करके दिख रहा है. अदरवाइज यहाँ पे आपको लाइसेंस दिखाई देगा. ओके, और यहाँ पे कौन ऑथर कर रहे हैं उसका नाम भी आप ऐड कर सकते हो. मैं ऑथर हूँ उसका, तो मैंने ऐड किया है, तो उसका टाइटल है, ये टाइटल दे सकते हैं यहाँ पर. टाइटल क्या, सैंपल क्विज. ओके, और क्विज इंट्रोडक्शन है एक. अगर आप इंट्रोडक्शन दिखाना चाहते हैं तो इंट्रोडक्शन टेक्स्ट आप दे सकते हैं इधर. इसमें 5 क्वेश्चन है. हाँ मैम, हाउ हैव यू गॉन बैक फ्रॉम मेटाडेटा टू दिस पेज क्विज इंट्रोडक्शन? या यू जस्ट क्लोज दिस सेव मेटाडेटा, दैट्स इट. क्लिक ऑन सेव मेटाडेटा and you'll come back to the screen. Okay? Metadata is not showing. यहाँ पे होगा, टाइटल के बाजू में होगा. Excuse me, ma'am. Yes, yes, sir. Yes, metadata sharing and licensing information वहाँ पे है ना? हाँ. तो वहाँ पे टाइटल में क्या, मतलब कौन सा टाइटल डाल सकते हैं? मतलब आपका जो टाइटल अभी, जो आप क्विज का टाइटल, जो आप कोई लेसन का, या मैं तो सैंपल क्विज डाल रही हूँ. अगर आप क्या सब्जेक्ट टीच कर रहे हो, क्या लेसन के बारे में कुछ टीच कर रहे हो, ज्योग्राफी या कुछ फोटोसिंथेसिस के बारे में क्वेश्चन पूछना चाहते हो, आप वो टाइटल दीजिए. वो असेसमेंट का टाइटल जो है वो दीजिए. ओके जी. कैन दिस मेटाडेटा बी एडिटेड आफ्टर? यस यस यस. Not only metadata, the entire content type you can edit it. Metadata milli raha. What to put the author's role? Author khali aapka naam dal dijiye aur save author kijiye aur license. Author role, ma'am. हाँ, author वो खाली author रहने दीजिए, वहाँ पे save author कर दीजिए बस. आपका नाम डाल के save author. मैम लाइसेंस और लाइसेंस वर्जन हाँ, में कुछ हाँ, नहीं ना टाइटल कुछ भी देने का टाइटल आपका जो है आप डाल दीजिए. ओके, एक्सक्यूज मी मैम. यस आई एम टेलिंग यू सर. लाइसेंस लाइसेंस और लाइसेंस वर्जन में आई एम कमिंग. मैंने एट्रीब्यूशन दिया है, एट्रीब्यूशन CC BY. सो आपने सीखा है ओपन लाइसेंसेस के बारे में एंड देन वेरियस लाइसेंस वर्जंस के बारे में आपने सीखा है, CC BY के बारे में और CC BY SA, ND, NC इन सब के बारे में आपको जानकारी है. इफ आई एम नॉट रॉन्ग OER के बारे में आपका पास जानकारी है. CC BY यानी कि यू कैन डू व्हाटएवर यू वांट विद इट, बट एट्रिब्यूशन इज मैंडेटरी. और यू वांट टू रिलीज दिस विद अ पब्लिक डोमेन, यू कैन रिलीज विद अ पब्लिक डोमेन ऑप्शन. सो राइट नाउ आई एम टेकिंग एज CC BY SA, दैट इज शेयर अलाइक.
That is, earlier it used to be ported licenses. Now we are not touching that. Let it be 4.0 international. Okay. For example, you are taking any information from somewhere, any other open educational resource. Then you can give that source. For example, you are taking any image from a source that is openly available. Then please give that link here. Okay. For now, I'm not doing anything. This metadata is for the entire content type that I'm creating. So I'll click on save metadata. And then I'm not using any background image. Come down to questions straight away. Okay. And here, madam, you have tabs. First question, what question type you will use here? What I did here is I will give my title as open source tools ke bare mein main quiz banana chahti hun. Agar, yes, Pranav sir. Tell me. Somebody raised their hand. Okay. So I gave my title. I gave my metadata. Later also, you can always edit it. I come down. And right now, we are not exploring these options. Okay. And I came down straight to the questions. What question type that we can give? There are various types, around 7 types that are given here. Multiple choice, drag and drop, fill in the blank, mark the words, drag the words, true or false, or essay. We are not touching essay at all. Neither fill in the blanks or all. You can experiment on your own later. Right now, we will just take a multiple choice one because time also matters, right? So that's why there are some senior advanced users, and also there are people who are not really tech savvy. So I'm going pretty slow and with a very easier version of it. First, you learn the easiest way, then you can explore how much ever you want. So right now I'm taking multiple choice. Okay. The moment you click on multiple choice, see, you will see here again, a title for that multiple choice question. I'll remove untitled. I'll just save it as multiple choice only. In a multiple choice question, you can always give a media. For example, you want to give image or something and then ask a question about it. You can always do that. But remember, when you take any image, please take from openly available or public images. Like yesterday, like just now I saw that there are people submitted some H5P content types based, image based content types, but those images are not copyright friendly. If you want to search for a copyright friendly images, please search in Google search with a advanced research option and take only copyright friendly images, or go to Pixabay or use from Flickr or Wikimedia, all copyright friendly images. Okay. So right now I'm not using any image. I'll give a question here, okay? Which of these is an open source audio editing tool? This is my question. You please type your own question, okay? So I'm typing here, and this is a multiple choice question, means multiple correct answers can also be ho sakta hai, not just a multiple answer mein single answer hi correct nahi hai, koi bhi do teen answers bhi correct ho sakta. Select options which are correct for this karke pura charon aur panch options bhi correct de sakte hain aap. Okay, so now my first option I am giving is, this is my options, you please do your own, and this is a correct option, so I tick correct. And then second option I am giving, this is not correct, so I won't be giving. I can add one more option by clicking on add option. Okay, you can click on add. If you want to leave with two options, just leave it. Or if you want to add four options, you click on add option twice and then give other options. Okay. And one more option I'm giving. Madam, kindly repeat the
question. Yeah. So I'll come down. First, I selected multiple choice and I removed that untitled option. I gave my question here. And then other options, I gave my first option. My first option is a correct option I gave. So I check box this correct option. Sometimes what can happen is 4-5 answers are correct. Multiple choice mein ho bhi ho sakta hai na. Single question and multiple correct options. Then you can use this checkbox for each answer if it is correct. For me, only one answer is correct. So I have selected the top one and I came down. And then there is a behavioral setting. This is for this question. This behavioral setting is for this question. So I don't want to show solution. I don't want to give a retry option. Okay. And I want to randomize answers. Okay. And then come down. Before that, you can, if you want to add one more question, then you click on this add a question and add one more question here. Here, I want to add again a multiple choice question. So same, again, repeat. Multiple choice 2, I want to name it. And question, I want to add. Which of these is an open source authoring tool? And option, I want to give. SIP. And Captivate. Yes, sir. Please tell me. Ma'am, kindly. Next question, कहाँ से जोड़ेंगे? यहाँ आप जो tabs देख रहे हैं, पहले आप एक question डाला है ना, उसके नीचे add question करके हैं. आप देख रहे हो ना? Okay, ma'am. Thank you. Yeah, yeah. So yes. I'm adding one more question here. Okay. Ma'am, kindly repeat behavioral setting parts, madam. Sorry. Haha, I will do that. I will do that. So second question add kar rahi hu main yahan par. Okay. Ma'am, how to? How to get multiple questions, multiple choice questions, more than two options, three or four? हाँ, यहाँ पे add option है ना आपके नीचे आप गएंगे दो option के बाद add option रहेगा. Add option click कीजिए हो जाएगा. Okay? तो ऐसा आप तीन चार yes. License public domain होना चाहिए ना? आपके हिसाब से मैडम, आप कहाँ से क्वेश्चंस डाल रहे हो, कहीं से कॉपी तो नहीं कर रहे हो, आपका ओन है. अगर आप क्रिएटिव कॉमन्स लाइसेंस दे सकते हैं तो आपकी मर्जी है. लेकिन लाइसेंस वर्जन आप टच मत कीजिए, वो खाली ऐसे और इयर्स वो सब छोड़ दीजिए, वो सब अभी हम बात नहीं कर रहे हैं. अगर ऑथर आप डाल दीजिए, ठीक है? ओके या ओके थैंक यू. या वेलकम. तो आप ऐसा दो तीन चार पांच क्वेश्चन टाइप्स ऐड कर सकते हैं एंड देन कम डाउन. और यहाँ पे जो बिहेवियरल सेटिंग्स जो है, ये मल्टीपल चॉइस के वो जो क्वेश्चनियर का सेटिंग्स है, यहाँ पे मैं ईच क्वेश्चन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं. मैं ईच क्वेश्चन को बिहेवियरल सेटिंग चेंज कर रही हूँ, मुझे शो सोल्यूशन और रिट्राई बटन नहीं चाहिए और खाली बाकी सब डिफॉल्ट रहना चाहते हैं. और यहाँ पे फिनिश्ड के बाद आपको डिस्प्ले सॉल्यूशन या दिखाना चाहते हैं, नहीं दिखाना चाहते हैं. फॉर एग्जांपल, एक्सक्यूज मी मैम. यस मैम. सेव ऑथर के बाद ऑप्शन ऊपर में आ रहा है टाइटल, तो वहाँ टाइटल के बाद वो क्वेश्चन लिखने का ऑप्शन नहीं आ रहा है. वो टाइटल आपने लिख दिया इधर, आप देखिए मेरा स्क्रीन देखिए, यहाँ पे आप टाइटल लिखा है और नीचे आइए, क्वेश्चंस दिखाई देगा आपको, ठीक है? यहाँ दिख रहा है ना? मेटा डेटा के बगल में टाइटल यहाँ पर तो नहीं है. ये आपका टाइटल मेटा डेटा के बगल में है, बट मेरा वैसा नहीं है मैम. मैं मोबाइल में कर रही हूँ. हो जाएगा, मेरे फोन पे नहीं चल रहा.
वो पॉप अप हुआ होगा तो मेटा डेटा फिर से पीछे आ जाइए. अगर मैं भी मोबाइल में कर रही हूँ, होता है, हो सकता है. इट्स नॉट अ फोन पर डेस्कटॉप व्यू में जाए तो सब बढ़िया क्लियर. हाँ मैम, मल्टीपल चॉइस सिलेक्ट करने के बाद क्या करना है? हाँ, आपको क्वेश्चन ऐड करना है, क्वेश्चन और ऑप्शंस ऐड करना है. मैं अभी दो क्वेश्चंस ऐड की हूँ और बिहेवियरल सेटिंग में ईच क्वेश्चन को मैं सेटिंग्स सेटअप किया है जो मुझे चाहिए. और यहाँ पे रैंडमाइज क्वेश्चंस है तो मैं अगर चाहिए तो मैं यहाँ पे 10-20 क्वेश्चंस भी डाल के यहाँ पे डाल सकती हूँ. नंबर ऑफ क्वेश्चंस टू बी शोन, जैसे कि आपने 30-40 क्वेश्चंस या तो 20-30 क्वेश्चंस डाल दिए इधर, लेकिन आप रैंडमाइज करना चाहते हैं, खाली 5 क्वेश्चन दिखाना चाहते हैं, तो ये नंबर यहाँ डाल सकते हैं आप. और एक है इधर. हाँ बोलिए मैम, इसके क्वेश्चंस नंबर्स का लिमिटेशन क्या है, मतलब हम कितना क्वेश्चन? हाँ यहाँ पे तो आप आराम से 20 तो डाल सकते हैं, 20 तो आराम से हो जाएगा. ओके, बट अगेन सी, इट ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन द कॉन्टेक्स्ट दैट यू आर इन. ओके, एंड दिस H5P इंटरक्टिविटी क्वेश्चंस आर और एनी टाइप ऑफ अ कॉन्टेंट टाइप ऑफ H5P इज नॉट फॉर अ सबमिटिव असेसमेंट. रिमेंबर दिस इज ओनली फॉर अ फॉर्मेटिव असेसमेंट. मनीषा मैम, आई थिंक यू रेज. बिहेवियरल पार्ट में क्या देना है? हाँ, आप ईच क्वेश्चन के बिहेवियरल पार्ट में आप जो चाहिए वो आप टिक कर सकते हैं. एंड मुझे तो शो ऑलरेडी देयर आर टू टिक मार्क, इनेबल रिट्राई बटन एंड इनेबल शो सॉल्यूशन बटन. हाँ, तो मुझे नहीं चाहिए तो मैंने अनचेक कर दिया है उसको. ठीक है, ओके. हाँ, ओके. और इट्स अगेन डिपेंड्स अपॉन यू हाउ यू वांट टू डू इट. अल्टीमेटली अ टीचर हैज टू डिसाइड. फर्स्ट यू लर्न अबाउट द टूल एंड देन यू डिसाइड हाउ यू वांट टू डेवलप दिस असेसमेंट. और ये जो फिनिश्ड जो लाइन है नीचे, आप यहाँ पर शोस डिस्प्ले सॉल्यूशन, डिस्प्ले रिट्राई बटन भी आप डाल सकते हैं. सो होने के बाद आप यहाँ पर राइट साइड जो है सेव कर सकते हैं. यहाँ पे जो लिंक दिया हुआ है सेव, आप अगर इधर सेव लिंक क्लिक किए हैं, तो वो सेव हो जाएगा. और मेरा तो कुछ ब्राउजर का इश्यू है मेरा, आई नो दैट, That's why ऐसा हो रहा है. Ma'am, do we have to mention any link there where it is written you no, have? No, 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 no. Ma'am, save के बाद एक option आया share a link. हाँ, वो खाली ऐसे ही छोड़ दीजिए उसको. तो फिर से मैं create कर रही हूँ. किसी ने अगर क्रिएट कर दिए, आप सेव कर दिए, तो वो क्लिक कीजिए, शेयर अ लिंक क्लिक कीजिए. फॉर एग्जांपल आई गो हियर, कॉपी करके चैट में डाल दीजिए, हम सब भी देखेंगे आपने जो डाल किया है. मैम, यस सर, एक क्वेश्चन है मैम. यहाँ जो ऑप्शन है डिजेबल्ड बैकवर्ड नेविगेशन, रैंडमाइज क्वेश्चंस नंबर्स ऑफ क्वेश्चन टू बी शोन हियर, यहाँ क्या करना होगा मैम? तो इसका वो जो क्लियरली दिखाई दिया ना, फॉर एग्जाम्पल आई विल क्रिएट अ न्यू कंटेंट अगेन, लेट मी शो यू सर. मेरा ब्राउजर की प्रॉब्लम है, मैंने अपडेट नहीं किया है क्रोम का. ओके मैम, आपने एक क्वेश्चन दिया था, व्हिच ऑफ दीज इज एन ओपन सोर्स ऑथरिंग टूल, कैमटेसिया, आई स्प्रिंग और कैप्टिवेट, इसमें से सही आंसर क्या था? व्हिच ऑफ दीज इज लेकिन ओपन सोर्स खाली H5P है. अच्छा अच्छा, ये आपके इसमें क्वेश्चन था और ये तीन ऑप्शन थे इसलिए पूछ रहा हूँ. हाँ, पता नहीं मैंने क्या दिया है. विच ऑफ दीज इज एन ओपन सोर्स, फिर से दे रही हूँ, ओपन सोर्स ऑथरिंग टूल. ओके, दिस इज द क्वेश्चन. ऑप्शंस
हम जो लोग भेज रहे हैं उनका तो खुल रहा, हम लोग क्या करें, नहीं ओपन हो रहा, नहीं हो पा रहा। एक मिनट मैडम, सेटिंग एंड कैप्टिवेट। मैम फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक बार बताइए मैम, क्योंकि बहुत ज्यादा इंटरप्शन हो रहा है तो प्रॉब्लम हो रहा है मैम। हाँ वही तो, मैं पहले मुझे क्वेश्चन पूछ रहे हैं मैडम, तो उसमें जो क्लियरिटी नहीं हो पा रही है, एक बार आप सबको बोलिए कि थोड़ा शांत रहे, आप बता दीजिए, उसके बाद फिर हम लोग जो एक क्वेश्चन का सेशन रखे मैम। जरूर। तो मैं एक क्वेश्चन मैंने एक डाला है इधर, फिर से और एक क्वेश्चन डाल रही हूँ सर। जो आपने पूछा है विच ऑफ दिस इज ओपन सोर्स ऑथरिंग टूल, H5P इज द करेक्ट ऑप्शन। और दूसरा क्वेश्चन मैं डाल रही हूँ, फिर MCQ डाल रही हूँ। ओके और यहाँ पे विच ऑफ दिस इज एन ऑडियो एडिटिंग टूल, और मैं दे रही हूँ Audacity, this is the correct option, और एक option डाल रही हूँ extra option, this is also wrong, और एक option दे रही हूँ इधर, this is also wrong, so यहाँ पे बिहेवियरल सेटिंग में मुझे शो सॉल्यूशन और एनेबल रिट्राई नहीं चाहती हूँ। और यहाँ पे जो आपने पूछा है डिसेबल्ड बैकवर्ड नेविगेशन, इसके बारे में क्या है, अगर आप क्वेश्चन एक के बाद एक आ रहा है तो यूजर पीछे जाके फिर वो देख के ऑप्शन चेंज कर सकते हैं, तो वो ऑप्शन वो नहीं देना चाहते हैं आप, तो ये टिक कर दीजिए, अदरवाइज जस्ट लीव इट। रैंडमाइज क्वेश्चंस, यानी अगर आपके पास 10-20 क्वेश्चंस है या 5 क्वेश्चंस है, उसको रैंडमली डिपिक्ट करना चाहते हैं, तो आप ये सेलेक्ट कीजिए, एंड नाउ फिनिश्ड में बाय डिफॉल्ट जो है वो रख दीजिए, एंड नाउ कम हियर एंड देन सेव इट। पता नहीं मुझे एक क्यों एरर आ रहा है, एनीबडी कैन सेव इट प्लीज, मेरा ब्राउजर, मैं ब्राउजर चेंज करके करूंगी, नहीं तो मोबाइल में करूंगी अभी। तो आप लिंक सेटिंग्स को पब्लिक कर दीजिए। ओके, एवरीथिंग आई शुड बी डू एक्टिव द थिंग्स, यस नो, आई शुड एक्टिव दैट, नो यस, एंड लिंक नेम व्हाट वी हैव टू राइट। Yes. You don't write any link name. Just leave it. Or, yeah, please wait, ma'am. Anybody could save this? Yes, ma'am. I saved the link as well. Yes. So please share that link with me in the chat. I have already shared. Oh, good. Let me open this and share with you all. जो जिसने क्रिया है, लिंक नेम इज रिक्वायर्ड, व्हाट लिंक नेम इज रिक्वायर्ड, या आप कुछ तो उसका सब्जेक्ट के बारे में लिख दीजिए। मैम उसमें तो, मैंने सब्जेक्ट का नाम लिख दिया, कोई प्रॉब्लम तो नहीं? नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों मैम? यस सर। मैम यहाँ पे लास्ट पब्लिक सीसी बाय एसए है ना? हाँ हाँ, तो अगर आप वो एक्टिवेट करेंगे ना तो वो पब्लिक हो जाएगा, पब्लिक वो लाइसेंस के साथ पब्लिक हो जाएगा। अगर आप मेटा डेटा में आप दिए कि नहीं दिए, फिर भी यहाँ से वन क्लिक से आप पब्लिक कर सकते हैं इसको। ओके? अच्छा, तो फिर अभी उसको क्लिक करना है? नहीं चाहिए, आप मेटा डेटा दे दिए ना, तो फॉर एग्जाम्पल इधर आपने किसी ने भेजा है ये लिंक मुझे, ओके, बिकॉज दिस इज अ पब्लिक। अभी डायरेक्ट सेव करें। हाँ। और यहाँ पे ये भी दिखाते हैं, यू हैव नॉट जनरेटेड एनी लिंक फॉर दिस कंटेंट, तो वहाँ पे कुछ नहीं करना है ना? हाँ, वो जो डायरेक्ट सेव करना है। हाँ, वो लिंक आप कुछ डाल के सेव कर दीजिए, जैसे कि मैडम लिंक आपको कैसे भेजना है? हाँ, वो अभी जो आपने क्रिएट किया है ना, तो मैं यहाँ पर एक फॉर्म दे देती हूँ, वहां पे डाल दीजिए, सबका लिंक अभी हम देखेंगे। ओके मैडम, सॉरी मैडम, बट कोई रिस्पोंड करेगा उसका रिजल्ट हम कैसे देखेंगे? क्या सॉरी,
मैम मैंने एक लिंक बनाई है वो देखिएगा। कोई रिस्पॉन्ड कर रहा है, कोई स्टूडेंट रिस्पॉन्ड कर रहा है मैडम, तो वो हमें पता कैसे चलेगा उसने कितना स्कोर किया, कौन सा सही किया, कौन सा गलत। आई विल डू दैट, आई विल कम टू दैट अटेम्प्ट्स लेवल सर, प्लीज वेट। सॉरी मैडम, बट एवरी टाइम आई एम ट्राइंग टू शेयर द लिंक सेटिंग ऑप्शन इज कमिंग बैक अगेन एंड अगेन। ओके, लेट मी सी दैट मैम, दैट्स वेयर आई वांटेड टू सी व्हाट इज इट, व्हाई एवरी टाइम इट इज कमिंग बैक लिंक। मैम आप ऐसा कीजिए ना, सबको इनेबल कर दीजिए और तब सेव कीजिए, आपका लिंक क्रिएट हो जाएगा। हाँ, सबका मुझे सबको इनेबल कर दिया है पर फिर भी लिंक सेटिंग्स नेम इज कमिंग बैक अगेन। एक मिनट कैन एनीबडी शेयर योर स्क्रीन, जो आपका लिंक का जो शेयर नहीं हो पा रहा है, कैन यू शेयर योर स्क्रीन प्लीज। Who is that? Manisha ma'am, is it? Who is that? Actually, I am doing the work in laptop and I am in mobile phone. I am in Zoom through mobile phone. Okay, ma'am, can ma'am, I switch on the screen sharing is not allowed. Yeah, who is having a problem like to save the link, and can you show me that please? Says only host can share the screen. Yeah. Monica, ma'am, you are there? मैम करेक्ट आंसर कैसे होगा? करेक्ट सॉरी करेक्ट आंसर कैसे डालना होगा? करेक्ट ऑप्शन आपका चेक बॉक्स है ना मैम, जी मैम क्लिक कीजिए एंड दिस इज इफ यू वांट करेक्ट जुड़ी था वो क्लिक करूं। सॉरी करेक्ट लिखा हुआ है उस पर क्लिक करूं। हाँ यस जी या somebody is sharing the same error I got that button। ये क्रोम की एरर है सर, अगर क्रोम अपडेट कर दिए तो आपका एरर सेट हो जाएगा। या क्विज आप साइंस टेस्ट बोले, नीचे जाइए। हु इज शेयरिंग? मैम कीर्ति पाठक। ओके कीर्ति पाठक, आप नीचे जाइए, आप नीचे जाइए जी मैम। दो क्वेश्चंस डाले हैं जी मैम। जी ओके, इसमें करेक्ट ऑप्शन मार्क किया। ओके वेरी गुड। ओके और दूसरा क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन मार्क किया। कम डाउन। ओके यस मैम। ओके कम डाउन, कम डाउन, पूरा डिफॉल्ट छोड़ दीजिए और दो निकाल दीजिए नंबर टू, बिकॉज यू हैव ओनली टू क्वेश्चंस ना। हाँ कम डाउन, और यहाँ पे वो लैंग्वेज हिंदी क्योंकि इट इज नॉट फुली ट्रांसलेटेड, सो कीप इट इन इंग्लिश इटसेल्फ। ओके, ये जो ओपन सोर्स टूल है मैडम, आप भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं ट्रांसलेशन के। मैं भी तेलुगु का ट्रांसलेट कर रही हूँ जी। यू प्लीज एक्सप्लोर एंड राइट नाउ जस्ट टेक इट इंग्लिश। नीचे है, नीचे रहता है इंग्लिश एकदम नीचे। हाँ या यस कंफर्म या एंड नाउ राइट साइड में सेव रहता है, वो सेव का बटन करने पर है ना एरर आ रही है। वही तो मेरा भी क्रोम का एरर है, कभी कभी उसका आता है, तो यू हैव टू अपडेट योर क्रोम दैट। आप जो यूज कर रहे हैं इज इट मैक? विंडो सेवन है। ओके ओके, आप क्रोम का मुझे भी आ रहा है एरर, वो क्रोम का एरर है, दूसरा ब्राउजर में आप चेक कीजिए। ओके मैम थैंक यू। वेलकम, टू पार्टिसिपेंट्स रेज देयर हैंड। मैम आप फोन के प्रॉब्लम को शेयर करें, फोन का स्क्रीन शेयर करें। हाँ करिए। और आज का असाइनमेंट आप इसमें आप दूसरा भी ट्राई कर सकते हैं, जैसा कुछ लोग हैं इधर H5P का थोड़ा आगे चल सकते हैं, आप दूसरा भी ट्राई कर सकते हैं। हाँ ओके दूसरा क्या ट्राई करना है? ड्रैग एंड ड्रॉप क्वेश्चन टाइप्स ट्राई कीजिए, नहीं तो ड्रैग द वर्ड्स ट्राई कीजिए। मैम इसमें असाइनमेंट कहाँ पे भेजना है?
हाँ यहाँ पे मैंने लिंक भेजा है अभी आपको, फिर से भेजूंगी मैं, एक मिनट मैडम। आई हैव अ क्वेरी। यस यस सर। मैडम कैन वी एम्बेड दिस लूमी लिंक टू द वेबसाइट? या यू कैन एम्बेड सर, यू कैन ऑलवेज एम्बेड, व्हेन यू क्लिक दैट अलाउ एम्बेड इट विल गिव यू, यस यू कैन एम्बेड। थैंक यू मैम। वो नहीं हो रहा है मैम, एम्बेड करने के बाद भी वो नहीं हो रहा है। एम्बेड नहीं, एम्बेड होगा सर, आई फ्रेम एम्बेडिंग अलाउ होना चाहिए। नहीं, एम्बेड पे क्लिक करने के बाद वो एम्बेड कोड नहीं हो रहा। एम्बेड कोड आएगा सर, वो टॉप में आएगा। एंड व्हाइल सेविंग, व्हाइल सेविंग टॉप मोड पे कीजिए। हां व्हाइल सेविंग। और एक क्वेश्चन मैम, एक बार आप लिंक शेयर करने के बाद हमने अब जब दूसरी बार एडिट करेंगे उसमें तो एडिट हो सकता है ना? हाँ या या यू कैन एडिट, यू कैन एडिट हाउ मेनी अवर टाइम्स। वो लिंक चेंज हो जाएगा फिर? नहीं नहीं। ओके ओके थैंक यू। अनलेस यू चेंज द नेम। मैम हेलो, क्वेश्चन है। मैंने क्वेश्चन बनाया मैंने, लेकिन दूसरा क्वेश्चन ऐड नहीं हो रहा है। हाँ, आपने क्विज नहीं लिया है, आपने मल्टीपल चॉइस लिया है, दैट इज द इश्यू। जी मल्टीपल क्विज लीजिए, अब क्विज लीजिए, मल्टीपल चॉइस मैंने पहले ही बता दिया। एंड देयर आर फोर हैंड्स अप हियर, सोमनाथ। Yes, yes, yes. Yes, I'm sir. Somnath. Yes, sir. Please tell me. Okay, thank you. Yeah. Okay. And yes, somebody. Yeah, please take a quiz, sir. Question set. Yes. Use it. Click on use it. Ma'am, will you please tell how can we have Darren Bob question? How can we add? Your audio is not clear. Drag and drop question. Drag and drop question. Okay, okay, okay. I will show you. If you want, I'll show you. But before that, there is a multiple. Either you can do drag and drop separate content, or inside a question set, you can have drag the words option is there, drag and drop is there. Select that. Okay. And please stop sharing. Whoever is doing, please do it. And your assignment should be shared in this link. आप में से किसी के दो डिवाइस ऑन है प्लीज सबसे पहले अपने एक डिवाइस की ऑडियो बंद करिए। मैं सुबह से ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ, दो डिवाइस अगर ऑन है तो आपको एक डिवाइस की ऑडियो बंद रखनी पड़ेगी, आप एक ही डिवाइस से सुन पाएंगे एक टाइम पे। दो डिवाइस से आपको एको हो रहा है, यहाँ भी एको हो रहा है, हम लोग नहीं सुन पा रहे ठीक से। और मैम हमारे साथ 5 बजे तक है, सेशन खत्म नहीं हो रहा है, सो रिलैक्स मैम, सारे क्वेश्चंस लेंगी, डोंट वरी, वी विल टेक ऑल द क्वेश्चन। ये लंबा सेशन इसीलिए है क्योंकि इसमें हमें टेक्निकलिटी को ज्यादा समझने की जरूरत है। आई होप सबने अपना एक ऑडियो, एक डिवाइस का ऑडियो बंद कर दिया है, तभी आप अपना अनम्यूट करके बोलें। कोशिश करें हैंड रेस ही करें, मैम अपने आप नाम देख के बुला लेंगे। यस दैट इज अ गुड, दैट इज ऑलवेज कन्वीनियंट। अगर आपका 2 मिनट तक नहीं भी आता तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हो सकता है आपका ही क्वेश्चन कोई रिपीट कर दे, सो प्लीज हैव पेशेंस। हम सभी टीचर्स हैं, टीचर एजुकेटर्स हैं, तो हम उसी चीज को फॉलो करें। और हमारे पास मैम है 5 o'clock तक लाइव इन द सेशन। Yes. बाद में भी जरूरत होगी तो मैं मैम को ग्रुप में भी ऐड कर दूंगी विद हर परमिशन, सो दैट शी कैन आंसर योर क्वेरीज। श्योर मैम, एनीटाइम। सो मैम, आई वाज जस्ट आस्किंग इफ यू आर कंफर्टेबल, वी कैन टेक अ 10-15 मिनट ब्रेक सो दैट यू कैन आल्सो। या मैम, बिफोर ब्रेक एक्चुअली इफ यू हैव अ ब्राउजर दैट कैन यू ओपन दैट लूमी एजुकेशन, बिकॉज आई हैव अ ब्राउजर प्रॉब्लम हियर। Yes, so, I have already opened. You created any multiple choice? I couldn't create, but I was just went to the browsers to see the difference of. Okay. Yeah, yeah. And because you're already advanced user. No, ma'am, not at all. Yeah. So, आप तो multiple choice का ना मेरा browser का issue है, वो save नहीं हो पा रहा है. So I want you to try once, if you can save it and show them once, share screen.
or maybe after the break we'll do. It's your choice. Meanwhile, I'll set. Please, madam, before break, I want to ask you something. Actually, I have saved the questions before, and after that, I have edited it. And after that, I am unable to save it again. The save option is not coming. So is there any problem about the license? No. There won't. Metadata? No. What is the problem then? I have just edited one. Is there any pop-up that it comes when you are saving? No. The save option is not coming at all. No, that means you haven't edited anything. If you edit, I have edited. Yes, if you are editing it, and then top में दो रहते हैं, edit और view options रहते हैं, आप देखो आप कौन से option में हैं. After saving it, when I am watching my content once again, and I have edited something, just because you said how many questions I have put it, I have put two questions, so I have put the number two, and after that when I am going to save it. वो number two निकाल दीजिए, क्योंकि आप जो डाल रहे हैं, दो ही questions हैं. तो कैसे भी क्वेश्चन तो दिखाई देगा उनको. तो अगर आपके पास 10-12 क्वेश्चन है और 3 क्वेश्चन आप दिखाना चाहते हैं तो आप वो नंबर यूज कर सकते हैं. मैम, इसमें जो क्वेश्चन हमने दिए हैं, इन क्वेश्चंस में हमें नंबर नहीं दे सकते उनके, 2 नंबर का क्वेश्चन, 3 नंबर, या जैसे गूगल फॉर्म में हम कर देते हैं. No. हम लेते हैं बच्चों का उस तरीके, ऐसे लेफ्ट साइड आपके पास नंबर है ना, दिख रहा है ना, तो नहीं, वो नंबर तो दिख रहा है मैम. हमें डिवाइड करना कि आपको 100 में से कितने अंक मिले हैं, तो क्वेश्चन 2 नंबर का था या 3 नंबर. यू डोंट हैव टू डू दैट सर. व्हेन यू सी द रिपोर्ट यू विल सी दैट, बट इफ यू वांट अ नंबर इन दैट नंबर 2 क्वेश्चन का डाल के डाल सकते हैं. देयर आर सो मेनी रेज हैंड्स आर देयर. So I just want to ask again, Monica ma'am, that you are sharing the screen now or after the break, ma'am? Monica ma'am? Ma'am, I think I'll be able to do it later because I have still not registered on this portal. Since I have the offline version, I'm not registered. So shall we take a break for 10 minutes, ma'am? Yes, we will be taking a break, ma'am, for 15 minutes. Everybody, please relax. We are coming back. You keep your hands raised. We will take all the